हेलो गाइस, ये है मेरा फर्स्ट व्लॉग। मैं अपने कज़न के घर गया क्योंकि उसने पैरोट लिए हुए हैं। पैरोट ग्रीन पैरोट हैं। मैं आपको दिखा दूँ, ये देखो, अब ये सो रहे हैं। मैंने पैरोट देख लिए। पैरोट बहुत अच्छे थे और मुझको भूख लगी। मैं सीधा अपने घर चला गया। ये है मेरा सामने घर, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो। अब मैं अपने घर जा रहा हूँ, मुझको भूख लगी है। मैं रोटी खाने के बाद फिर आ गया अपने कज़न के घर। मैंने कहा पैरोट जा गए होंगे, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो पैरोट। तो अभी मैं यही मिनी व्लॉग को एंड करता हूँ।